हेलो गाइज, आज हमारे शिव कॉमेडी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं खांसी के बारे में, जो बहुत ही खराब बीमारी है। इस बीमारी की वजह से कई अनेक बड़ी बीमारियां भी हो जाती हैं। तो इसको हम छोटी मोटी खांसी होने से डॉक्टरों के जाने के बजाय घर पर नुस्खों के जरिए हम इसको ठीक भी कर सकते हैं। हम आपको खांसी की कुछ नुस्खे बता रहे हैं, कृपया ध्यान दे करके सुनिए। आप इसे घर पर ही सेवन कर सकते हैं, घर पर अपने हाथों से बनाकर, जिनमें है मूलहठी, कत्था, बबूल और गोंद। इनको 10 ग्राम लेकर, बबूल की गोंद इनको 10 ग्राम, प्रत्येक को 10-10 ग्राम लेकर इनको कूट करके और कपड़े से छान लो। उसके इसको अदरक के रस में 2-3 घंटे भिगोकर यानी घोटकर चने के बराबर गोलियां बना लो और एक एक गोली को चूसते रहो। खांसी के लिए ये बहुत ही लाभदायक सिद्ध होती है। दूसरा नुस्खा, तुलसी जी के 10-15 पत्ते, तुलसी जी के 10-15 पत्ते और 8-10 काली मिर्च, इनको चाय बनाओ, इनके साथ चाय में डालकर चाय बनाओ और उसे आसानी से पियो, जिससे खांसी, जुखाम, बुखार आदि ठीक हो जाता है। प्रिय गाइज, तीसरा नुस्खा है कि आंवले के छिलके लो और आंवले के छिलकों को धूप में सुखाकर, आंवले के छिलकों को धूप में सुखाओ और उनको कूट करके बारीक चूर्ण बना लो। इसके बाद जितना आप आंवले का चूर्ण लेते हो उतनी ही आपको मिश्री लेनी है और उनको एक साथ मिक्सर करो। उसके बाद रोज सुबह 6 ग्राम ताज़ा पानी आप रोजाना लेनी है और आपको कई दिनों तक लेनी है, जिससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। यह हमारा आजमाया हुआ नुस्खा है। चौथा नुस्खा है कि आप मूंगफली और काली मिर्च 10 ग्राम लेना है आपको, उनको तवे पर भूनकर उसके बाद आपको 30 ग्राम पुराना गुड़ लेना है, जो काफी समय पुराना हो। इसके बाद उन तीनों को मिला करके आप मटर की जितनी गोली बना, छोटी गोलियां बना लो उसकी। उसके बाद आपको रोज ताज़ा पानी से लेनी है, सुबह और शाम, जिससे आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। स्टार्ट। प्रिय गाइज, 5वां नुस्खा है हमारा कि आपको थोड़ा सा अदरक होती है, अदरक, उसका रस लेना है और थोड़ा सा शहद, उसको गर्म करके आपको रोज सुबह शाम चाटना है, जिससे आपकी पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। तो गाइज, आपको अगर हमारे नुस्खे अच्छे लगे हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। हाँ, और इस बात का ध्यान रखें कि अगर ये नुस्खे थोड़ी बहुत खांसी के लिए ही होते हैं, थोड़ी बीमारी के लिए, अगर काफी समय से अगर आपके शरीर में ये खांसी की बीमारी हो तो डॉक्टर से परामर्श अवश्य लेना, डॉक्टरों से अवश्य मिल लेना चाहिए, क्योंकि कई बीमारी बड़ी भी हो जाती है जो खांसी के रूप में बाहर निकलने लगती है, जैसे टाइफाइड, टीबी जैसी बीमारियां काफ़ी समय लगाती हैं बाहर निकलने में, शरीर से बाहर निकलने में काफ़ी समय लगाती है। इसलिए आप लोगों को डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, जो खांसी बहुत समय से चल रही हो। थैंक यू गाइज, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक अवश्य